fundamentally four. One, you need parliamentarians, not a building, you need parliamentarians. And parliamentarians main kinko kehta hu? Aapne Urdu ka lafz suna hoga, vakar. There's no English translation for me, but reputation is probably the nearest to vakar. Until and unless parliamentarians have established their reputation in the eyes of the public, no parliamentary democracy can exist anywhere in the world. That is the first key ingredient, vakar of the parliamentarians themselves. Number two ingredient, jo equally important hai, is the stakeholder, the political party itself. A political party has to be a political party. And jab main abhi aapko bataunga, I'll be very honest with you today. Do we have a political party in existence today in Pakistan? Or are we just parties by name? Are we just parties by name? Because until and unless you have a political party in existence, parliamentary democracy is not achievable. Yes, second, this is the second most important ingredient. Ye zara gaur se suniyega. Dusra ingredient. Teesra ingredient ka maine pehle hi zikr kiya. The will of the people and the recognition by the people that they have the power. The revolution jisko aap kehte hain. Jahan logon ko ehsaas ho jaye ki ye taakat hamare paas hai, not an elite few. Not some people jinhone bahut badi badi zameenein li hui hain, not some people jo bade well connected hain, but truly the people have the power. Jitna bhi gareeb ho, jitna bhi ameer ho, har ek ki barabari hai in terms of vote, and the vote translates. That is the third ingredient. Lekin chautha ingredient bhi utna hi zaruri hai uske saath hi, usko main part of the third ingredient hi kehta hu, aur wo ye hai ki the will of the people is nothing without leadership. A leader has to be born, a leader has to be present for the will of the people to be translated, for the will of the people to be transferred into true parliamentary democracy. And last, jo panchwa chautha ingredient hai, jo hum sabko pata hai, kuch aap log youngsters hain, unhone shayad experience nahi kiya hoga, lekin kuch hamare jaise hain, who've seen a lot of history, contemporary history themselves. The third ingredient, fourth ingredient for Pakistan is guess what? The fourth ingredient, agar aap history dekhenge, are the interferences from outside parliamentary forces. And those Pakistan ke context mein hamare paas, history mein dekhenge, abhi main aapko bataunga, two instances hain, two institutions hain, which have constantly been involved in uprooting the process towards parliamentary democracy. Number one ingredient is what we call the establishment. We've got martial laws in our history. Martial laws humne sab experience kiye hain, jinhone hamesha jab bhi humne achieve karne ki koshish ki hai democracy derail kiya gaya. Aur dusra judicial interference in the context of Pakistan, aur bade kam mulk mein aisa hai jahan हमने देखा हिस्टोरिकली कि जब भी एक गैप आया है तो जुडिशरी ने भी इंटरफेरेंस करना शुरू कर दिया इन पॉलिटिक्स एंड इन हिस्टोरिकली स्पीकिंग इन. और मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा जो मैं कह रहा हूं विद द फैक्ट्स कि ये हिस्टोरिकली स्पीकिंग इंटरफेरेंस हुई है इन पॉलिसी मैटर्स, इन पॉलिटिकल मैटर्स, इन मैटर्स जो कि जुडिशरी को नहीं करने चाहिए थे, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने कहा है कि दिस इज गवर्नेंस बाय जुडिशरी. तो ये चार इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि बहुत अहम है. सो लेट्स स्टार्ट विद द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान. क्या हमने पहली जो इशू है, पहला पॉइंट जो है कि पार्लियामेंट का वकार, पार्लियामेंटेरियंस का रोल, हैव वी अचीव दैट? आई विल स्टार्ट वेरी ब्रीफली एंड टेक यू थ्रू पाकिस्तान हिस्ट्री बिकॉज दैट इज पार्ट ऑफ द टॉपिक ऑन दिस. 1947 में
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था, वी डिड नॉट हैव अ कॉन्स्टिट्यूशन. सो कायदे आजम मोहम्मद अली जिना द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बनाई और उनको पहले दिन एड्रेस किया और कहा कि आपका सिर्फ एक ही काम है. आपका काम क्या है? आपका काम है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, पाकिस्तान का आईन बनाए, मेक अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द कंट्री. इट टुक देम 10 ईयर्स. 10 साल तक वो डिबेट करते रहे, पार्लियामेंट बिल्डिंग में बैठे रहे. बड़े बड़े अच्छे लोग थे, बैठे रहे, लेकिन उन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाई. क्यों नहीं बनाई आप पूछेंगे? बिकॉज ऑफ दिस बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या था कि एज लॉन्ग एज देवर इन द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली एंड डिड नॉट मेक अ कॉन्स्टिट्यूशन, दे वुड कंटिन्यू. जिस दिन वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाते उस दिन उनको स्टेप डाउन करना पड़ता. तो देयर वाज अ कॉन्फ्लिक्ट. वो जितना देर करते कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में, उतनी देर तक वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठे रहते. बिकॉज ऑफ दैट कॉन्फ्लिक्ट वी लॉस्ट 10 ईयर्स. अल्टीमेटली कोर्ट ने आके कहा कि आप कॉन्स्टिट्यूशन बनाए. कॉन्स्टिट्यूशन बन गई 1956 की पहली. व्हाट हैपेंड देन? देन वी हैड दीज म्यूजिकल चेयर्स. आई कॉल इट द ईरा ऑफ म्यूजिकल चेयर्स. प्राइम मिनिस्टर्स केप्ट चेंजिंग. अच्छे अच्छे प्राइम मिनिस्टर्स आए, कोई 15 दिन लास्ट किया, कोई 2 महीने लास्ट किया, कोई 3 महीने लास्ट किया. वकार जो था, रेपुटेशन ऑफ द पार्लियामेंटेरियंस केप्ट गोइंग डाउन. रिजल्ट क्या हुआ? मार्शल लॉ. दोसा जजमेंट भी आ गई, जजमेंट ने उसको एंडोर्स भी कर दिया. सो व्हेन पार्लियामेंटेरियंस लॉस्ट देयर रेपुटेशन, द रिजल्ट वॉज पाकिस्तान पहले अपने 10 साल में कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना सका. जो कॉन्स्टिट्यूशन बनी, इमीडिएटली आफ्टर अ ईयर और सो उसको खत्म कर दिया गया. लेट्स फास्ट फॉरवर्ड टू 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन बन गई. इलेक्शन हुए उसके पहले, द फर्स्ट इलेक्शंस वर रिग्ड, मैसिवली रिग्ड. सो मच सो दैट पीपल केम आउट इन द स्ट्रीट्स. मूवमेंट हो गई, वायलेंट मूवमेंट हैपेंड एंड इवेंचुअली द सेकेंड और थर्ड मार्शल लॉ ऑफ जियाउल हक केम. एन अमेरिकन कम्युनिके जो एम्बेसडर ने लिखी वापस, उसने कहा नॉट ए डॉग बार्क्ड. लोगों ने बल्कि मिठाइयां बांटी एट द डीरेलमेंट ऑफ द पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी बिकॉज द पार्लियामेंटेरियंस डिड नॉट हैव अ ग्रेट रेपुटेशन. पीपल वर नॉट स्टैंडिंग बिहाइंड देम. देन व्हाट हैपेंड? द सेम पार्लियामेंटेरियंस ज्वाइंट जियाउल हक. उनकी रेपुटेशन और खराब हो गई. ओके, लेट्स फास्ट फॉरवर्ड अगेन. फेट इंटरवीन्ड. जियाउल हक प्लेन क्रैश्ड. डेमोक्रेसी वापस आ गई. तो पार्लियामेंटेरियंस ने क्या किया? आई कॉल इट द रिवॉल्विंग डोर पॉलिटिक्स. रिवॉल्विंग डोर आप लोगों को पता है क्या है? कभी आप होटल में गए हैं जिसमें एक दरवाजा होता है, वो गोल सा दरवाजा होता है, आप एक साइड से एंटर करते हैं और दूसरी साइड से लोग बाहर एग्जिट कर रहे होते हैं. रिवॉल्विंग डोर पॉलिटिक्स. रिवॉल्विंग डोर पॉलिटिक्स में क्या हुआ कि एक हुकूमत थी नवाज शरीफ साहब की, एक थी बेनजीर भुट्टो शहीद की. एक साल दो साल बेनजीर की हुकूमत आती थी, उसको कंप्लीटली जो PMLN की हुकूमत थी वो उसको डीरेल करने की कोशिश करती रहती थी, उसको डीरेल करती थी. थोड़ी देर बाद वो आ जाते थे वापस, फिर भी बेनजीर भुट्टो आ जाती थी और ये सारा मामला चलता रहा. इवेंचुअली एक दिन आया और लोग हंसते थे. आपको याद होगा डिफेक्शन क्लॉज के वो लोगों को बंद कर दिया जाता था मरी में कि आपने वोट इस तरह करना है. पार्लियामेंटेरियंस को छांगा मांगा लेके जाया जाता था.
तो पार्लियामेंटेरियंस का मजाक उड़ाना शुरू हो गए लोग. दे लॉस्ट मोर ऑफ देयर रेपुटेशन. एंड देन व्हाट हैपेंड, एक वक्त ऐसा आया, एंड दिस इज अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड, मैंने नेशनल असेंबली में जाके ये चेक किया कि वाकई ये दुरुस्त बात है कि नहीं. इट इज अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड कि द फास्टेस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, द फास्टेस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट विच वॉज पास्ड, जो कि सिर्फली 1.5 मिनट लगा उस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को पास करने में, 1.5 मिनट. उसमें नेशनल असेंबली ने कहा कि नवाज शरीफ साहब को अमीरुल मोमिनीन बना दो, फॉरगेट अबाउट पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. वो तो लकली चूंकि डिसॉल्व हो गई नेशनल असेंबली उसके बाद, और वो सेनेट में नहीं जा सका मामला, तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं बनी. लेकिन इस लॉस ऑफ रेपुटेशन का क्या हुआ? लॉस ऑफ रेपुटेशन से ये हुआ कि आज भी उसके इमीजिएटली बाद मुशर्रफ साहब आ गए, मार्शल लॉ लग गया और सुप्रीम कोर्ट ने फिर उसको इंडोर्स कर दिया उस केस को और कहा कि दिस इज द करेक्ट मार्शल लॉ. सो इन इफेक्ट इफ यू लुक एट पाकिस्तानी हिस्ट्री, व्हाई वी हैव नॉट बीन एबल टू अचीव पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, फॉल्ट ऑल्सो लाइज विद अस पार्लियामेंटेरियंस. एंड आज भी आप देखें, पिछले 2 साल पहले, 2 साल से आप देखें, हमारा मेन काम क्या है एज पार्लियामेंटेरियंस? हमारा काम है कानून साजी करना. कानून साजी किसके लिए करना? फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पब्लिक, आप लोगों के लिए, बेहतरी के लिए, मुल्क और कौम की खिदमत के लिए. लेकिन आप देखें कि पार्लियामेंट ने पिछले 2 साल से कानून साजी किस तरह की. इट इज कॉल्ड बुलडोजिंग ऑफ लॉज. 1 मिनट में बिल आता है, कोई पढ़ता भी नहीं उसको, स्टैंप करते हैं और लॉ बन जाता है. लोगों का पार्लियामेंट्री, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उस पे से वकार उतरता जा रहा है. एंड दैट इज द रीजन व्हाई वी हैव स्टिल नॉट बीन एबल टू अचीव ट्रू पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. माय सजेशन वुड बी, माय एम इज, एंड दैट इज माय एंडेवर, और यही मैं ट्राई कर रहा हूं कि हम अपना पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो खुद ही अपना वकार ऊपर करें. वी हैव टू फर्स्ट इम्प्रूव ourselves. We have to first act like parliamentarians. Then you will respect us. Then people will respect us. And only then will we be able to achieve true parliamentary democracy. That is my first ingredient. Second point, मैंने आपको बताया था political parties की existence. मैं कई forums पे जाके बात करता हूँ. And I talk about USA की politics. I talk about UK की politics. And I say कि look at their party system. उनके पार्टी सिस्टम में आज अगर ओबामा आता है उनकी पार्टी में, तो कल बाइडन आ जाता है, परसों कोई और आ जाएगा, अननोन, अनरिलेटेड टू ईच अदर, ओनली राइजिंग फ्रॉम पार्टी पॉलिटिक्स. इंग्लैंड की पार्टीज को देखें तो 2 पार्टीज हैं, या मेन पार्टीज जो हैं, कंजर्वेटिव और लेबर. उनके जो प्राइम मिनिस्टर्स बनते हैं वो कोई भी बन सकता है, एनीबडी हु राइजेज फ्रॉम द रैंक्स. देयर पोलिटिकल पार्टीज आर नॉट डायनेस्टिक, देयर पोलिटिकल पार्टीज आर नॉट वन मैन शो, दे आर ट्रूली डेमोक्रेटिक इनसाइड. सो हम जब तक अपनी सारी पोलिटिकल पार्टीज को टोटली डेमोक्रेटिक नहीं करेंगे, ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी विल स्टिल बी अ ड्रीम वी विल अचीव. I am going to shorten this. Third point. Third point was interference by other state actors. Pakistan ki history mein, we've all seen martial laws being imposed. Pakistan ki history mein, we've all seen the judiciary act and endorse those cases. Humne dekha hai, aap start kar lein Dosa case se, Nusrat Bhutto case se, aap dekh lein sare cases jo uske baad aate rahe hain. हमेशा जब भी मौका हुआ है डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी आ गया. जब डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी आप ख़त्म करते हैं, उसके थोड़ी देर बाद वो फिर दोबारा से रिवाइव किया जाता है हमारी हिस्ट्री में. उसके अलावा जब भी गैप आता है, हम देखते हैं कि जुडिशरी ऐसे ऐसे केसेस, रिको डिक केस हो गया, बहुत सारे केसेस हो गए जो हमारे माजी में हैं, जहां जो गवर्नमेंट के मैटर्स हैं उसमें इंटरफेरेंस करती रही. दोज आर ऑल थिंग्स दैट डीरेल पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट.
पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में पार्लियामेंट इज सॉवरन, देर इज अ कैबिनेट, देर इज अ प्राइम मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल, द एंटायर मिनिस्टर्स आर रिस्पॉन्सिबल टू द पार्लियामेंट, पार्लियामेंट इज अ वॉच डॉग, जुडिशरी एक्ट्स विद इन इट्स अफेयर अपनी ज्यूरिसडिक्शन के अंदर, एंड एग्जेक्टिव ओनली इंप्लीमेंट्स. दैट इज द आइडियल फॉर्मेट ऑफ अ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. लेकिन हमारी सारी मिक्सड अप हो जाएगी अगर हिस्ट्री देखें. एवरीबडी इज इंटरफेयरिंग विद एवरीबडी एल्स इज बिजनेस, नॉट देयर ओन. अगर आप हिस्ट्री में देखें तो इस्टेब्लिशमेंट आके तो मार्शल लॉ लगा देती है, अगर आप देखें तो जुडिशरी आके बात करना शुरू कर दिए पॉलिसी मैटर्स की, कि आपने प्राइस शुगर की कितनी होनी चाहिए कितनी नहीं होनी चाहिए. सो ऑल दीज मैटर्स नीड टू बी बीन एवरी बॉडी, एवरी इंस्टीट्यूशन नीड्स टू बी विद इन देयर स्फीयर. लास्ट चीज जो थी, आई स्पोक अबाउट द विल ऑफ द पीपल एंड लीडरशिप. विल ऑफ द पीपल, जिस तरह मैंने कहा आज तक हमने पाकिस्तान में बात तो बहुत की लेकिन विल ऑफ द पीपल एक्चुअली देखी नहीं. विल ऑफ द पीपल पहली बार मैंने एक्सपीरियंस की है अब, एंड दैट इज व्हाई आई सेड कि देयर इज अ गुड न्यूज. द गुड न्यूज इज कि हम लोग बूढ़े हो रहे हैं लेकिन हमारी ज्यादातर पॉपुलेशन जवान है. दे नो द सिस्टम, दे रीड एवरीथिंग, वो एजुकेटेड थ्रू द सोशल मीडिया नेटवर्क, दे आर एज एजुकेटेड एज एनीबडी एल्स, दे आर अवेयर ऑफ देयर राइट्स. और इस बार जब इलेक्शन हुआ तो आपने देखा कि पीटीआई एक बड़ी मकबूल पार्टी थी, उसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, पीटीआई को सिंबल उसका ले लिया गया. आप सब ने वो केस देखा था, मैंने खुद ये केस किया था, पीटीआई का सिंबल ले लिया गया और उसका मकसद ये था कि लोग कन्फ्यूज हो जाएं. द पर्पज वॉज वेरी सिंपल दैट पीपल शुड गेट कन्फ्यूज, सो कन्फ्यूज दैट दे विल नॉट बी एबल टू वोट. बट यू पीपल, यू सेड नो, दिस राइट ऑफ आवर्स कैनॉट बी टेकन अवे. वी विल गो थ्रू दिस प्रोसेस विदाउट द सिंबल, वी विल स्टिल वोट. और वोट किया, चुप करके किया, बर्दाश्त करके किया, वोट किया, एक्सरसाइज की अपनी पावर. मुझे याद है जब मैं मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पे फिर रहा था उस दिन, तो बच्चियां आके चुपके से जो लाइन पे खड़े थे लोग, उनको कह रही थी आपने बैंगन को देना है, बैंगन को देना है, बैंगन को देना है, बैंगन को देना है. दूसरे पोलिंग स्टेशन पे गया तो किसी ने हाथ पे बनाया हुआ था निशान, शायद करेले का या किसी का, वो कह रहे थे कि ये आपने इधर वोट देना है, इधर वोट देना है. मीनिंग देयर बाय दैट पीपल वर वेरी अवेयर, पीपल न्यू कि हमें हमारा एक्स वोट क्या है, दे न्यू देयर पावर ऑफ वोट एंड दे सेड कि हमने इस बार एक्सरसाइज करना ही करना है, और उन्होंने किया. एंड आई थिंक दैट इज द ग्रेटेस्ट अचीवमेंट ऑफ मिस्टर इमरान खान, कि उन्होंने लोगों की ये जो विल है जो आज तक मिस कर रही थी. मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, पहला मार्शल लॉ हुआ, पहला मार्शल लॉ हुआ तो लोगों ने कहा कि जनाब नॉट ए डॉग बार्क्ड. दूसरा मार्शल लॉ हुआ, लोगों ने मिठाइयां बांटी. तो पीपल हैड नो विल, दे डिडंट रियलाइज, दे डिड नॉट नो देयर पावर, उनको पता ही नहीं था कि ताकत कितनी है वोट की. अब इस इलेक्शन के बाद वो क्लियर हो गया. सो इसलिए मैं देखता हूं कि अब हमने करना क्या है. आप एक प्याले की शक्ल समझे, एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, एक मेटाफोर. कई बार शेक्सपियर भी मेटाफोर कहता था, मैं शेक्सपियर तो नहीं हूं लेकिन एक मेटाफोर मैं आपको देता हूं. एक प्याला भरा हो पानी से, बिल्कुल उसको एक कतरा और डालने की जरूरत हो तो फिर वो प्याले से निकल आएगा उसका जो पानी है. लेकिन प्याला खुद कतरा नहीं डाल सकता. विल ऑफ द पीपल आ गई है, प्याला भर गया है, विल ऑफ द पीपल इज देयर. अब हमें सिर्फ एक कतरे की जरूरत है और कतरा एक लीडर डाल सकता है. द मोमेंट दैट हैपन्स वी विल कन्वर्ट दिस इंटू अ रेवोल्यूशन. यू विल कन्वर्ट इट इंटू अ रेवोल्यूशन. सो आप अपने लिए तालियां बजाएं आज. मैं फ्यूचर बड़ा स्ट्रांग और पॉजिटिव देख रहा हूं. पार्लियामेंटेरियंस विल लर्न हाउ टू हैंडल इट होपफुली. हम लोग आपस में, कल भी मैंने डिबेट की सेनेट में और मैंने कहा कि अब ये जो
लड़ना है, झगड़ना है, डिबेट के जरिए लड़ें, झगड़ें, ये हमारा हक है, लेकिन उसको तमीज़ के दायरे में रह के लड़ें, ताकि हमारा वकार बेहतर हो आपकी नज़र में, आपके लिए काम करें। वो जब हम कर लेंगे, विल ऑफ द पीपल इज़ देयर, द लीडरशिप इज़ देयर, द लीडरशिप इज़ गोइंग टू कम आउट सून बाय द वे इंशाल्लाह, एंड एज सून एज द लीडरशिप कम्स आउट, एज सून एज द लीडरशिप कम्स आउट, वी विल अचीव आवर रेवोल्यूशन एंड ट्रू पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। Thank you.